हाय दोस्तों, स्वागत है इस नई वीडियो में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे दोस्तों, बिना असेंबली मशीन के चार्जिंग जैक को बदलना। ओनली आयरन सोल्डिंग आयरन है, उसकी मदद से। पहले हम मोबाइल के सारे स्क्रू खोल लेते हैं, उसके बाद हम इसे ओपन कर लेते हैं दोस्तों। इसे हम ओपन करने के बाद आपको बताएंगे आपको करना क्या है, किस तरीके से काम करना है। तो ये हमने ये इसका आगे वाला फ्रेम निकाल दिया, डिस्प्ले वाला कांच ऊपर वाला, और इसको निकालने के बाद दोस्तों एसएमडी के मदद से तो आप निकाल सकते हैं। एक पेज रह गया था, निकाल दिया। एसएमडी की मदद से तो निकाल सकते हैं, लेकिन जब एसएमडी ना हो, आयरन की मदद से कैसे निकाल पाएंगे और आयरन की मदद से कैसे डाल पाएंगे दोस्तों। और यहाँ पर एक दूसरा तरीका बताया है दोस्तों आपको कि चार्जिंग जैक को इस तरीके से निकाल सकते हैं। देखो ये यहाँ पर देख पा रहे हैं, चार्जिंग जैक डैमेज है, डैमेज है। अब इसको हम पीसीबी को निकाल लेते हैं, टॉर्च को निकाल लेते हैं, कैमरा को भी निकाल लिया, और ये देखो बोर्ड को देख पा रहे हैं। तो दोस्तों अब हमें करना क्या है, हमें ये बटन वाला पत्ता है, इसे निकाल लेते हैं। और इसको निकालने के बाद यहाँ पर ये इसको साइड में करते हैं, और वो क्या है, पेस्ट है दोस्तों। चार्जिंग जैक पर पेस्ट लगाएंगे। देखो दिखाते हैं आपको, यहाँ पर अरे चिपटी नहीं दिख रही है। यहाँ पर ये पेस्ट लगाते हैं चार्जिंग जैक पर, और ये माइक है, माइक पर भी पेस्ट लगाएंगे। माइक को पहले निकाल लेते हैं दोस्तों। क्या होता है कि चार्जिंग जैक लगाते समय, निकालते समय माइक को पहले अलग कर देना चाहिए। माइक पर भी हम पेस्ट लगा देंगे। ये लगा दिया। इसको लगाने के बाद दोस्तों अब क्या करेंगे, आपको भी इसी तरीके से करना है। ये हमने माइक को निकाल दिया है, माइक को निकाल के रख देते हैं। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपको करना किस तरीके से काम है। देखो ये अभी सेट कर रहा था, नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पर हम आपका जो पीसीबी स्टैंड है, तो पीसीबी स्टैंड में इसे फिट करेंगे दोस्तों। पीसीबी स्टैंड में फिट करने के बाद यहाँ पर देखो पीसीबी स्टैंड में लगा, ये हमारा स्टैंड है। बोर्ड को हम इसमें फिट कर देते हैं दोस्तों। फिट करने के बाद फिट हो जा, ये हमने यहाँ पर इसे फिट कर दिया दोस्तों। कस देते हैं, आपको भी ऐसे ही कस देना है। अगर स्टैंड नहीं है तो दोस्तों आपको पीसीबी हिले नहीं, इस तरीके से आपको रख लेना है। और मैंने ये फिट कर दी है यहाँ पर। अब देखो हमारे पास है, इसे बोलते हैं लाइटर गन। लाइटर गन की मदद से देखो इस तरह का आपको लाइटर ले लेना है। आपने पेस्ट तो लगा लिया है, और इसको हम चार्जिंग जैक को आसानी से निकाल देंगे। एसएमडी की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। देख पा रहे हैं आप, नॉर्मली लाइटर होता है उससे भी निकाल सकते हैं। यहाँ पर इसे हम क्लीन करते हैं पेस्ट लगा करके दोस्तों। यहाँ पर थोड़ा सा पेस्ट लगा के आयरन की मदद से, सोल्डिंग आयरन की मदद से इसे हम क्लीन कर देते हैं दोस्तों। जैसे ही हम इसे क्लीन करेंगे, और क्लीन करने के बाद यहाँ इसको कपड़े की मदद से साफ़ कर देते हैं। कपड़े की मदद से साफ़ करने के बाद अब हम यहाँ पर आपको बताएंगे दोस्तों क्या करना है। थोड़ा सा इस क्लीन कर दिया दोस्तों। आप वीडियो को दोस्तों पूरा देखें, आपके लिए ज़्यादा समय नहीं लेते हुए वीडियो को हम ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे। और यहाँ पर हम नया जैक ले लेते हैं। तो सबसे पहले नया जैक डालने से पहले देखो हम यहाँ पर इसे स्क्रैच कर लेते हैं ब्लेड की मदद से। जो पिन होती हैं चार्जिंग जैक की,
इसके करने के बाद यहाँ पर सोल्डिंग कर देंगे दोस्तों। आपको भी इस तरीके से आयरन की मदद से सोल्डिंग कर देनी है। गर्म हो गई है चार्जिंग जैक, गर्म हो गया दोस्तों। चिमटी की मदद से हम यहाँ पर इसे सोल्ड कर देंगे थोड़ा सा, ताकि ये अच्छी तरीके से सेट हो जाए और मोबाइल में कोई दिक्कत ना आए, चार्जिंग जैक ख़राब ना हो। तो दोस्तों अब हम इस बोर्ड में यहाँ पर बिना असेंबली मशीन के इसे फिट करेंगे। देखो दोस्तों, इसमें जो आपके पास डिसोल्ड वायर होगा, यहाँ पर देखो हमने जहाँ पर चार्जिंग जैक फिट होते हैं यहाँ से सोल्डर को निकाल दिया है। इसको निकाल देने के बाद दोस्तों इस देखो चार्जिंग जैक हमने फिट कर दिया। देख पा रहे हैं जहाँ पर ये होल है, वहाँ से हमने सोल्डर को निकाल के चार्जिंग जैक को फिट कर दिया। अब हम इसे सोल्ड कर देते हैं। सोल्ड देखो एक तरफ से सोल्ड कर दिया, ये दूसरी तरफ से भी हम सोल्ड कर देते हैं दोस्तों। आपको भी इस तरीके से कर देना है। अब आपको जो पीछे पॉइंट दिख रहे हैं, आपको 5 पॉइंट हैं, वो उस जगह पर पेस्ट की मदद से, आयरन की मदद से सोल्डिंग कर देनी है दोस्तों। हम यहाँ पर सोल्डिंग कर देते हैं, आपको भी इस तरीके से कर देनी है। देखो दोस्तों, एसएमडी की आपको इस जगह पर कोई ज़रूरत नहीं है, आप आयरन की मदद से कर पाएंगे। और ये चार्जिंग जैक के ये पॉइंट हैं पीछे, जिससे ये जैक रुका हुआ होता है, वहाँ पर भी हम सोल्डर लगा देते हैं दोस्तों। आपको भी इसी तरीके से लगा देने हैं। देखो दोस्तों, जब तक हम इसे फिट करते हैं तब तक हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। हमारी वीडियो कैसी लग रही है दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। अब हम इसे चेक करेंगे दोस्तों, क्या ये चार्ज हो पाएगा। हमने इस जैक को यहाँ पर फिट किया है कि दोस्तों ये चार्ज हो पाएगा। देखो आपको दोस्तों इस वीडियो के ज़रिए कुछ ना कुछ तो सीख मिलेगी। देख पा रहे हैं यहाँ पर ये चार्जिंग शो हो रहा है दोस्तों। हमने बिना असेंबली मशीन के चार्ज सेट कर दिया है, मोबाइल को रिपेयर कर दिया दोस्तों। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं दोस्तों। और हमारे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये बाकी के पार्ट्स हैं, इसको लगा देते हैं। माइक अभी निकाला था, अब हम इसे पत्ते को भी लगा देते हैं, जो कीपैड बटन वाला पत्ता है दोस्तों। तो दोस्तों ठीक है दोस्तों, थैंक्स फॉर वाचिंग।